अब हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। अब देखेंगे फोनिक साउंड ऑफ ओ। ए, ई और आई मैं बता चुकी हूँ। अब आगे देखते हैं ओ की वर्ड्स है। ओ बी का उच्चारण होगा ऑब। ठीक है, तो जे लग के क्या हो जाएगा, जे ओ बी जॉब। एम ओ बी मॉब। एच ओ बी हॉब। आर ओ बी रॉब। ओ जी का उच्चारण होगा ऑब। डी ओ जी डॉग। एफ ओ जी फॉग। जे ओ जी जॉग। एल ओ जी लॉग। ऑप, ओ पी ऑप। सी ओ पी कॉप। एच ओ पी हॉप। एम ओ पी मॉप। पी ओ पी पॉप। ओ सी के, इसका उच्चारण हो गया ऑक। तो इसके देखते हैं आगे वर्ड। सी ओ सी के कॉक। एल ओ सी के लॉक। एम ओ सी के मॉक। आर ओ सी के रॉक। है ओ डब्ल्यू ओ। ठीक है, एस एल ओ डब्ल्यू स्लो। के एन ओ डब्ल्यू नो। जी एल ओ डब्ल्यू ग्लो। एफ एल ओ डब्ल्यू फ्लो। और फिर इसके बाद देखेंगे यू की फोनिक साउंड।